एक महिला एक तोते पर बैठकर अपने घर की ओर जा रही थी। रास्ते में उसने लीची खाई और उसका बीज नीचे फेंक दिया। रात हुई और जोरदार बारिश हुई, जिससे बीज को थोड़ी नमी मिली। कुछ ही दिनों में उस लीची के बीज से एक अंकुर निकल आया। बाद में धूप के कारण वो छोटा पौधा सूखने लगा। ठीक तभी एक काला भालू पास की झील से अपने मुंह में पानी भरकर लाता और रोजाना थोड़ा थोड़ा करके उस पौधे पर पानी डालता था। कुछ महीनों बाद वो अंकुर बड़ा होकर एक मजबूत लीची के पेड़ में बदल गया। इसके बाद भालू ने उसी पेड़ के नीचे अपना घर बना लिया। लेकिन बेचारा भालू रोने लगा, क्योंकि कोई भी उसे लाइक और सब्सक्राइब नहीं करता था।